Hello friends, this is Bibhu Prasad Ratha, your educator from Biology by Bibhu. And in this video, we are going to discuss about the microsporogenesis and its detail. Remember, it's a two-part video and this video is a very lengthy one. Yes, though it is 28 minutes, but you can skip it from the introduction part, but don't skip the detailed part. The first part consists of the microsporogenesis. The second part will consist of the pollen grain development and the male gametophyte formation. So first watch this video, then I will upload the second part. You will have to see the second part also. And in this video, I have discussed about the microsporogenesis, but before that, I have made another video on flower structure. Go through that video first, then come to this video. Then we will proceed for the next one. Thank you. So basically, this is a part one of the video. This video is based on microsporogenesis and male gametophyte formation. Remember, it's a very vast chapter. Yeah, you can find so many videos where they concluded this in one video, but I don't want to make it so lengthy for you. So I have divided it into two parts. Let's first understand the first part, then we will go for the second part. The title is suggested here, the microsporogenesis and male gametophyte formation. Remember, we will discuss only the first part, that is microsporogenesis here, that is the development and formation of pollen grain. We will discuss about the male gametophyte formation in the second part of this video. As you can see, there are so many anthers in this video. So there are beautiful anthers. These are the beautiful anthers in this picture. As we start, I have previously discussed about flower. If you have not seen that video, then please click on the I button or check in the description box. I have given the link for that video. That video was a detailed video on the flower. First go through that video, then only you can understand the floral holes. The floral holes are of so many types. Okay, first is calyx, then corolla, then androecium, then gynoecium. In the androecium part, there you can find anthers. The anthers, they are attached with the filaments. Here we can find the picture also. Let me draw this for you. Yeah. If you see these portions are the anthers, and this portion is enlarged here. You can find this one is the filament portion, and these are the anther portions. Okay, they are the anthers. Okay, we will see it very detailed in this video. So let's first start with the stamen. Okay, the stamens are modified leaves concerned with the production of microspores. So I have spoken so many English here also, but this video is bilingual. As you know, so many of my videos are bilingual. That is, I use English and Hindi frequently. So this video is also a bilingual video. So I will describe it to you in Hindi also. So हमें पता है कि जो stamen है, वो stamen क्या होता है? वो एक modified leaf होता है, concerned with the production of microspore. Okay, जो stamen होता है, वो microspore यानी कि pollen grain को production करने में उसका बहुत ही important role होता है. In majority of angiosperm, each stamen consists of a cylindrical, massive or thread-like filament and broad terminal bilobed anther. अगर हम देखें, बहुत सारे angiosperm में ये एक generalized structure है कि एक stamen में आप एक cylindrical, massive, thread-like filament पाएंगे. ये जो structure है, this one is filament, and you can find a broad terminal bilobed anther. This one is a bilobed anther. Okay, this one is a bilobed anther. That means you can find two lobes here. The two lobes are like this.
one is this type, another one is this type. So you can find a bilobed structure here. Okay, let me clear this first. So you can find a bilobed structure. Each lobe has two pollen sac. अगर हम देखें जो दोनों ही लोब होता है, ये एक साइड का लोब हुआ, अगर हम देखें ये एक साइड का लोब हुआ तो ये दूसरा साइड का लोब हुआ, तो ईच साइड में हमें दो पोलन सैक मिलता है, यहाँ पर एक पोलन सैक, यहाँ पर एक पोलन सैक, फिर यहाँ पर एक पोलन सैक और यहाँ पर एक पोलन सैक, हमें बिल्कुल चार पोलन सैक मिलता है एक बाइलोब अंथर में. फॉर एट मैच्योरिटी द टू पोलन सैक्स, वो क्या होता है जब मैच्योरिटी आ जाता है तब क्या होता है ना, ईच लोब वो क्या होता है ना, ईच लोब हैज टू पोलन सैक्स, तो जो माइक्रोस्पोरम्स है, फॉर एट मैच्योरिटी द टू पोलन सैक्स विल फ्यूज टुगेदर, वो क्या होगा ना, वो एक दूसरे के साथ फ्यूज हो जाएगा. ठीक है, उससे क्या होगा ना, एक सिंगल चैम्बर बन जाएगा जिसको हम थेकस वो कहते हैं, जिसका प्लूरल होता है थेका, तो इसीलिए इसको डाईथेकस अंथर अल्सो कहा जाता है. ये जो अंथर होता है ये क्या होता है, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है. मैच्योर स्टेप जब आता है तब ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बना देते हैं. ये जो दो पोलन सैक्स है ये कुछ इस तरह से फ्यूज हो जाएंगे. ठीक है, ये कुछ इस तरह से फ्यूज हो जाएंगे, तो ये एक पोलन सैक हो गया, ये एक पोलन सैक हो गया, और ये इसको हम डाईथेकस अंथर कहते हैं. ठीक है, फिर देखते हैं, द टू लोब्स आर अटैच्ड ऑन द बैक साइड बाय कनेक्टिव. ओके, आगे वाले स्लाइड में हम जब इसका देखेंगे जो एनाटॉमी है वहाँ पर हम देखेंगे कि कनेक्टिव का रोल क्या है. ये जो कनेक्टिव है ये बेसिकली ये जो फिलामेंट पोर्शन है ये फिलामेंट का एंड होता है जो कि जाके अंथर के अंदर ख़त्म होता है और वही अंथर के अंदर कनेक्टिव फॉर्मेशन में फॉर्मेशन करता है जो कनेक्टिव दो साइड के लोब को कनेक्ट करता है. और इससे क्या होता है, इससे जाइलम फ्लोएम ये सब इसके अंदर मौजूद होता है जिसमें फूड वाटर इसका सप्लाई अंथर में होता है. फिर देखते हैं यहाँ पर कॉन्टेंट्स दिया गया है. डेवलपमेंट ऑफ पोलन सैक विल बी द फर्स्ट पार्ट, देन द सेकेंड पार्ट विल बी माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, द थर्ड पार्ट इज डेहिसेंस ऑफ अंथर इन दिस वीडियो एंड द फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ दे विल बी कंटिन्यूड इन द नेक्स्ट वीडियो. ओके, दैट इज ऑन माइक्रोस्पोर एंड पोलन ग्रेन्स, फेट ऑफ पोलन ग्रेन्स आफ्टर दैट डिस्पर्सल, डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट. वी विल डिस्कस दीज थ्री इन द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस वीडियो, बट द फर्स्ट पार्ट विल कंसिस्ट ऑफ डेवलपमेंट ऑफ पोलन सैक, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, डेहिसेंस ऑफ अंथर. सो कम टू द फर्स्ट पार्ट, दैट इज डेवलपमेंट ऑफ पोलन सैक्स और दैट इज नोन एज माइक्रोस्पोरांजिया. यू कैन फाइंड इट हियर, देर आर सो मैनी की वर्ड्स, आई हैव सजेस्टेड सम की वर्ड्स हियर. द फर्स्ट वन इज आर्केस्पोरियल सेल, द सेकेंड वन इज प्राइमरी पेरिटल लेयर एंड द थर्ड वन इज प्राइमरी स्पोरोजेनस लेयर. दीज आर द थ्री टर्म्स आई हैव गिवन हियर फॉर योर बेटर अंडरस्टैंडिंग. You can find a very young anther consists of actively dividing meristematic cells surrounded by a layer of epidermis. अगर हम देखें जब anther बहुत ही young stage में होता है तब ये क्या करता है ना, एक actively dividing meristematic cell के साथ ये कुछ epidermis के layer को लेके formation होता है. मतलब कि आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि ये बिल्कुल एक फ्लावर का बर्ड स्टेज की बात कर रहे हैं. जब एक फ्लावर ही बर्ड स्टेज में है तब ये ऐसा लगता है, देन इट बिकम्स टू लोब्ड, उसके बाद ये दो लोब का बनता है एंड ईच विल डेवलप टू पोलन सैक, ईच लोब में दो पोलन सैक बाद में फॉर्मेशन होंगे. ठीक है, आर्केस्पोरियल सेल्स आर फ्रॉम हाइपोडर्मल रीजन. अगर आप देखें वहाँ पर जो मेरिस्टमैटिक सेल्स रहा और एपिडर्मिस रहा, तो ये एपिडर्मिस के बारे में हम बाद में देखेंगे. ये जो मेरिस्टमैटिक सेल रहा इसी मेरिस्टमैटिक सेल को ही हम हाइपोडर्मल लीजन कहेंगे जो कि एपिडर्मिस के अंदर मौजूद है. उसी में से एक सेल फॉर्मेशन होगा जिसको हम कई सेल्स फॉर्मेशन होंगे जिसको हम आर्केस्पोरियल सेल्स कहेंगे. वो आर्केस्पोरियल सेल्स क्यों हैं देखिए यहाँ पर हम देखेंगे.
जो ऑर्केस्ट्रियल सेल्स होता है, असल में वही डिवाइड करके दो तरह के सेल देता है। एक होता है प्राइमरी पैरिएटल लेयर और दूसरा होता है प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर। हम आगे आने वाले पिक्चर्स में उनको देखेंगे। जो प्राइमरी पैरिएटल लेयर होता है वो असल में क्या करता है ना, वो बाहर का रीजन देता है, और जो प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर है वो अंदर का जो पूरा स्ट्रक्चर है उसको देता है। हम देखेंगे कि कौन किसको दे रहा है। हाँ, यहाँ पर अभी समझने की बात है। मैं यहाँ पर एक एपिडर्मिक से डर्मिस के बारे में जिक्र किया था कि यहाँ पर एक एपिडर्मिस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक एपिडर्मिस है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, सबसे पहले यही जान लेते हैं। जो ये वाला एपिडर्मिस है, जब ज़्यादा मात्रा में डेवलपमेंट हो जाएगा फ्लावर का, ये एपिडर्मिस फ्लावर का कौन सा भी पार्ट में मौजूद हो सकता है। जैसे कि वहाँ पर आप कैलिक्स की बात कर लो या फिर करोला की बात कर लो, वो उनमें समा जाएगा। ये जो एपिडर्मिस है ये बाद में फॉर्मेशन होगा और ये यहाँ पर फॉर्मेशन होगा। ये जो लोब के जो बाहर का एरिया है इसको हम जो एपिडर्मिस कहते हैं, वही एपिडर्मिस ये है। आप इस एपिडर्मिस के साथ उसको कन्फ्यूज मत करना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। पहले ये जो प्राइमरी पैरिएटल लेयर है और जो स्पोरोजिनस लेयर है, इन दोनों को हम डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। ये जो ऑर्केस्पोरियल सेल्स होता है, सबसे पहले यही पेरिक्लिनली डिवाइड करके एक प्राइमरी पैरिएटल लेयर देता है और एक दूसरा प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर देता है। जो प्राइमरी पैरिएटल लेयर होता है वही हमें चार तरह का लेयर देता है। द फर्स्ट वन इज द एपिडर्मिस लेयर, जो कि बिल्कुल ही बाहर रहता है। फिर उसके बाद आता है एंडोथेसियम, जो कि उसके अंदर मौजूद होता है। फिर आता है 1-3 मिडिल लेयर, जिसका काम कुछ भी नहीं है, प्रोटेक्शन को छोड़ के और दूसरा कोई भी काम नहीं है। फिर आता है टैपेटम, इसका एक डिटेल फंक्शन हम आगे आने वाले स्लाइड्स में देखेंगे। और जो प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर होता है वही फॉर्मेशन करता है डिप्लॉयड स्पोरोजिनस टिश्यू, इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे, जो कि फ्यूचर में पोलेन सैक्स फॉर्मेशन करेगा। यही पोलेन सैक्स फॉर्मेशन करेगा और यही इसी के अंदर पोलेन ग्रेन्स भी मौजूद होंगे, ठीक है। जो पोलेन सैक होता है, माइक्रोस्पोरम जो होता है, उसका जो बाहर जो चार लेयर होता है ये वो चार लेयर है, और इसके अंदर जो पोलेन सैक्स के अंदर पोलेन ग्रेन का फॉर्मेशन ये इसी स्पोरोजिनस टिश्यू से होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए, ये था हमारा जो पहला वाला स्ट्रक्चर जिस पे आप फिलामेंट देख सकते हैं। फिलामेंट के ऊपर ये जो ऐसे अंतर लगा हुआ है और इस पोर्शन को हम कनेक्टिव कहते हैं, ठीक है। अगर आप इसको ऐसे ट्रांसफर सेक्शन में लेंगे तो ट्रांसफर सेक्शन में ये कुछ इस तरह का पिक्चर शो करेगा। ये एक साइड का लोब होता है और ये दूसरा साइड का लोब होता है, ठीक है। और इसके अंदर पोलेन सैक्स होते हैं। ये जो अगर इस स्ट्रक्चर को हम ऐसे एनलार्ज करें तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा, और इसके अंदर ये है पोलेन सैक। ये जो पोलेन सैक बना, इसी पोलेन सैक के अंदर पोलेन ग्रेन्स ऐसे डेवलप होंगे, ठीक है। तो इसको हम पहले हटा देते हैं। हाँ, तो यहाँ पर पोलेन ग्रेन का फॉर्मेशन होगा। अगर इसको आप जूम करके देखें, थोड़ा सा एनलार्ज करके देखें, तो ये एक टीएस ऑफ यंग आंथर है और यहाँ पर ये एक एनलार्ज्ड व्यू है एक पोर्शन का। अगर हम इसी पोर्शन का एनलार्ज्ड व्यू देखते हैं तो ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देगा। तो देखिए ये किस तरह का स्ट्रक्चर दे रहा है। तो सबसे पहले क्या होता है ना, अगर हम इसको जूम करें, एक माइक्रोस्पोरंजिया को अगर हम खोल के देखें, तो उसके अंदर सबसे पहले बाहर वाले इलाका में आपको छोटा छोटा एपिडर्मिस दिखाई देगा। ये जो सेल्स होते हैं ये बहुत ही छोटे छोटे सेल्स होते हैं, जिसको हम एपिडर्मिस कहते हैं। इसके नीचे वाले हिस्से में एंडोथेसियम पाया जाता है। जो एपिडर्मल लेयर है उससे एंडोथेसियम के सेल्स थोड़े बड़े होते हैं, थोड़े बड़े बड़े होते हैं। और आपको एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी, ये जो एंडोथेसियम है इसका ए साइड और ये साइड सेलुलोज के डिपोजिशन के तहत बहुत ही स्ट्रांग होता है, लेकिन जो ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, साइड वाइज पोर्शन,
ये बहुत ही हल्का होता है। तो इससे क्या होगा ना, ये मैच्योर्ड होने के बाद ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कुछ इस तरह का प्रेशर बनाएंगे, ये इस डायरेक्शन में प्रेशर देगा और ये इस डायरेक्शन में प्रेशर देगा, जो कि इसको यहाँ से ब्रेक करने में हेल्प करेंगे। इस पोर्शन को हम स्टोमियम कहते हैं, इसी पोर्शन को हम स्टोमियम कहते हैं, ठीक है। यही स्टोमियम के पोर्शन में ये डिवाइड करेगा, और इसीलिए हम कहते हैं कि जो एंडोथेसियम होता है यही आंथर के डिहेशंस में या फिर डिहेशंस में हेल्प करता है, मतलब के ब्रेकेज में। जब ये टूटेगा तभी इसके अंदर से पोलन ग्रेन बाहर निकलेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे आने वाले स्लाइड्स में भी इसके बारे में जिक्र किया गया है, ठीक है। सॉरी, दिस इज द क्लियर व्यू अबाउट दिस स्लाइड। देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट स्लाइड, दैट इज माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, एंड इट इज द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस वीडियो। ओके, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में क्या होता है कि जो माइक्रोस्पोर्स होते हैं वही असल में फॉर्मेशन होता है, और जो माइक्रोस्पोर्स है उसको हम पोलन ग्रेन भी कहते हैं, इसी को हम पोलन ग्रेन ऑल्सो कहते हैं। तो इसका फॉर्मेशन इसी स्टेप में होगा। ये किससे होगा, जो स्पोरोजिनस लेयर हो गया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो सेल के बारे में जिक्र किया था, एक है प्राइमरी पैरिएटल लेयर, दूसरा होता है प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर। इसी प्राइमरी स्पोरोजिनस लेयर से इसका फॉर्मेशन होगा, जो पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन होगा। तो देखते हैं कैसे होता है। इसको मैंने तीन स्टेप में डिवाइड किया है। पहला स्टेप होता है ड्यूरिंग द डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम, द सेल्स ऑफ द स्पोरोजिनस टिश्यू में डिवाइड इन वेरियस प्लेन एंड फाइनली सेपरेट टू फंक्शन एज माइक्रोस्पोरोसाइट और माइक्रोस्पोर मदर सेल। रिमेंबर, इसके अंदर जब माइक्रोस्पोरेंजियम का फॉर्मेशन हो रहा था तभी ही उसके अंदर जो माइक्रोस्पोरोजिनस टिश्यू थे वो भी डिफरेंट प्लेन में, मतलब के पेरिक्लिनली और एंटीक्लिनली डिवाइड करते थे, और वही माइक्रोस्पोरोसाइट्स फॉर्मेशन करते थे। वही माइक्रोस्पोरोसाइट्स को हम माइक्रोस्पोर मदर सेल भी कहते हैं। वो लोग डिप्लॉयड होते हैं नेचर में, 2N ये डिप्लॉयड होता है। इसके ऊपर भी कई सारे नीट क्वेश्चंस पहले आ चुके हैं, ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। हाँ, एक बात है, यहाँ पर जो एंडोथेसियम के बारे में हमने जिक्र किया था, उस एंडोथेसियम के ऊपर भी क्वेश्चंस आ चुके हैं पहले से, कि कौन सा लेयर आंथर का हेल्प करता है डिहेशंस में, तो आपका आंसर होगा एंडोथेसियम। हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कशन करेंगे इन दोनों वीडियोस के बाद, हम इसके ऊपर जो भी क्वेश्चंस आए हैं नीट में उसको हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए, ठीक है। देखिए, सो मैनी माइक्रोस्पोरोसाइट्स आर फॉर्म्ड इनसाइड दिस, ये जो माइक्रोस्पोरेंजिया है इसके अंदर सो मैनी माइक्रोस्पोरोसाइट्स आर फॉर्म्ड। सो उसमें क्या होगा ना, कई सारे एग्जिस्ट भी करेंगे और कई सारे डिजेनरेट भी कर जाएंगे, एंड प्रोवाइड नॉरिशमेंट टू द अदर्स। जो वहाँ पर बचेगा, जो वहाँ पर डिजेनरेट हो रहा है वो उनको नॉरिशमेंट प्रोवाइड करेगा, मतलब के न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेगा। द सर्वाइविंग माइक्रोस्पोर मदर सेल्स आर कनेक्टेड विथ ईच अदर बाई प्लाज्मोडेस्माटा। हमें पता है कि जो सेल्स होते हैं वो सेल्स में साइटोप्लाज्म का कनेक्शंस होता है, उन साइटोप्लाज्म के कनेक्शन को हम प्लाज्मोडेस्माटा का कनेक्शन कहते हैं। एंड इट्स डिप्लॉयड, ये जो माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होते हैं ये डिप्लॉयड होते हैं। ईच माइक्रोस्पोरोसाइट्स डेवलप कैलोज विच ब्रेक्स द साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन। तो पहले देखें, ये जो माइक्रोस्पोरांजिया है इसके अंदर कई सारे माइक्रोस्पोर्स मौजूद है, तो इसके अंदर ये लोग कुछ इस तरह का एस्टेब्लिशमेंट किए हैं जिसको हम प्लाज्मोडेस्माटा कनेक्शन कह सकते हैं, लेकिन यही प्लाज्मोडेस्माटा का कनेक्शन को तोड़ देगा कैलोज। कैलोज इसके बाहर एक डिपोजिशन बनाएगा और यही कैलोज आगे तक भी रिटेन करेगा जब माइक्रोस्पोर टेट्राड फॉर्मेशन होगा, इसके बारे में हम देखेंगे, आगे देखेंगे। फिर देखते हैं जो क्या होता है, द सेपरेटेड माइक्रोस्पोर मदर सेल। देखिए, ये कैलोज इनको सेपरेट कर दिया। जो सेपरेटेड माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होते हैं वो मेयोसिस के बाद
give rise to tetrad of a haploid microspores. ये लोग हमें पता है कि जब meiosis खत्म होता है तब चार cells formation होता है, तो यहाँ पर भी चार cell formation होगा जिसको हम microspore tetrad कहेंगे. साइटोकाइनेसिस रिजल्ट्स इन द सेपरेशन ऑफ फोर हैप्लॉइड न्यूक्ली. इनके अंदर साइटोकाइनेसिस होगा और साइटोकाइनेसिस के तहत चार हैप्लॉइड न्यूक्लियस यहाँ से फॉर्मेशन होगा और वो चार सेपरेटेड सेल्स में फॉर्मेशन होंगे जिसको हम अरेंज्ड टेट्राड कहते हैं. वो लोग किस तरह से अरेंज करते हैं हम यहाँ पर देखेंगे. ये देखिए, सबसे पहले ये होता है माइक्रोस्पोरोसाइट जो कि मेयोसिस वन और मेयोसिस टू के बाद माइक्रोस्पोर टेट्राड फॉर्मेशन करता है. ये जो माइक्रोस्पोर टेट्राड है ये बहुत तरह से अरेंज किया जा सकता है. देखिए, सबसे पहले ये होता है पहला वाला, यहाँ पर एक सेल, यहाँ पर दूसरा, यहाँ पर और तीसरा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन जो चौथा वाला है ये इसके पीछे है, तो आप इसको एक स्पीयर की तरह मान सकते हैं और इसको हम टेट्राहेड्रल कहते हैं. फिर दूसरा आता है आइसोबायलेटरल. देखिए, आइसोबायलेटरल में क्या होगा ना, ये बायलेटरली मौजूद होगा और इक्वल प्रोपोर्शन में. देखिए, आइसोबायलेटरल इस तरह का स्ट्रक्चर को हम आइसोबायलेटरल कहते हैं. फिर आता है डेक्यूसेट. अगर हम डेक्यूसेट को खोल के देखें तो इसमें कुछ इस तरह का सेल्स होगा, ऊपर दो सेल्स, उसके पीछे भी दो सेल्स, यहां पर आगे दो सेल्स, ये जो बड़ा वाला सेल रहता है इसके पीछे दूसरा वाला सेल है. देखिए, ये कुछ इस तरह का एक एक, ठीक है, ये जो है ये इसके पीछे होगा. तो यहाँ पर क्या होगा, अगर हम इसको पूरी तरह से खोल के देखें तो ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देगा. यहाँ पर ये एक, ये दो, ये तीन और इसके पीछे एक होगा, चार. तो ये होगा डेक्यूसेट टाइप. फिर आता है टी सेप्ड में आप देख सकते हैं ये एक, ये दूसरा, ये तीसरा और फिर इसके नीचे ये चौथा, ये इसके नीचे होगा. यहाँ पर ये इसके पीछे हुआ करता था, यहाँ पर ये इसके नीचे होगा, तो इसको हम टी सेप्ड कहते हैं. फिर आता है लीनियर. लीनियर में क्या होगा ना, ये एक ऐसे होगा, फिर दूसरा ऐसे होगा, फिर तीसरा ऐसे होगा, फिर चौथा ऐसे होगा. ठीक है, इसको हम लीनियर कहते हैं क्योंकि ये एक लाइन में अरेंज किया गया है. हाँ, कहीं कहीं पर आप डेक्यूसेट में कुछ इस तरह का चित्र भी देख सकते हैं, एक ऐसे, दूसरा ऐसे और तीसरा ऐसे. अगर आप देखें तो ये भी इसी से ही मेलजुल दिखाई देगा. अगर आप इसको ऊपर लेते हैं, इन दोनों को बीच में डालते हैं और इसका पीछे वाला है उसको नीचे रखते हैं तो ये भी चार सेल्स ऐसे देता है. तो इसको हम माइक्रोस्पोर टेट्राड के अरेंजमेंट कहते हैं, ठीक है, जो कि बेसिकली फाइव तरह के होते हैं, टेट्राहेड्रल, आइसोबायलेटरल, डेक्यूसेट, टी सेप्ड एंड लिनियर. तो ये क्या हुआ ना, मेयोसिस वन और मेयोसिस टू के बाद इसी तरह का माइक्रोस्पोर टेट्राड फॉर्मेशन हो जाता है, जिसके बाद क्या होता है ना, पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन शुरू होगा. लेकिन जो पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन शुरू होता है उससे पहले पहले क्या होता है उसको जान लेते हैं. देखिए, यहाँ पर हमने बात किया था एक चौथा लेयर जिसको हम टैपेटम कहते हैं. उस टैपेटम का काम क्या है सबसे पहले उसको देख लेते हैं. वो टैपेटम क्या करता है ना, पहले तो वो सिक्रेशन करता है पोलन किट ओवर आउटसाइड ऑफ द मैच्योर पोलन. जो पोलन होता है वो पोलन असल में इसी टैपेटम को ही अपने खाने की तरह, खाने की चीज़ की तरह यूज़ करता है. तो क्या होता है ना, इससे टैपेटम पोलन ग्रेन को एक पोलन किट प्रोवाइड करता है जो कि पोलन किट के, पोलन ग्रेन के बाहर होगा. वही पोलन किट जिसका सिक्रेशन करके क्या होता है ना, सिक्रेशन फॉर प्रोटीन्स फॉर पोलन टू रिकॉग्नाइज कॉम्पैटिबिलिटी. देखिए, स्टिग्मा के ऊपर बाद में जाके ये जो स्टिग्मा होता है फीमेल पार्ट, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे. तो ये फीमेल पार्ट के ऊपर ये पोलन ग्रेन को जाके लैंड करना है. देखिए, एनवायरमेंट में कई सारे पोलन ग्रेन्स होता है, तो अगर ये सब जाके जिसके ऊपर लैंड करेंगे तो क्या उस पर फर्टिलाइजेशन होगा, नहीं होगा. यहाँ पर कंपैटिबिलिटी का बात आ जाता है, मतलब कि ये सेम स्पेसीज में कंपैटिबिलिटी करते हैं. तो ये जो रिकॉग्निशन करता है, इसी रिकॉग्निशन के लिए एक पोलन किट की ज़रूरत है जो पोलन किट टैपेटम देता है. ये होता है इसका पहला फंक्शन. दूसरा फंक्शन आप देखिए,
ट्रांसपोर्टेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स इनटू एंथर लोक्यूल एट द टाइम ऑफ मेयोसिस इन स्पोर मदर सेल। जब माइक्रोस्पोर मदर सेल फॉर्मेशन हो रहा है तब उसके अंदर न्यूट्रिएंट सेंड करने के काम यही टैपेटम करता है। फिर देखते हैं सिक्रेशन ऑफ एंजाइम एंड हार्मोन। अगर हम देखें एंजाइम और हार्मोन की सिक्रेशन में भी यही काम में लिया जाता है। फिर देखते हैं प्रोडक्शन ऑफ ऑबिस बॉडीज व्हिच आर कोटेड विथ स्पोरोपोलेनिन टू कॉज थिकनिंग ऑफ एंजाइम। रिमेंबर द पोलन ग्रेन इज द हार्डेस्ट पार्ट इन द प्लांट। जो पोलन ग्रेन होता है उसके बाहर एक बहुत ही हार्ड पार्ट होता है और एक हार्ड कवरिंग होता है। वो हार्ड कवरिंग कौन प्रोवाइड करता है? स्पोरोपोलेनिन करता है। वो एक केमिकल है। वो स्पोरोपोलेनिन को कौन प्रोवाइड करता है? उसको ऑबिस बॉडीज प्रोवाइड करते हैं। और उन ऑबिस बॉडीज को कौन प्रोडक्शन करता है? यही टैपेटम फॉर्मेशन करता है। तो टैपेटम का सो मेनी फंक्शंस है, ठीक है। इसके बाद आता है डिहेशन ऑफ एंथर। देखिए जो पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर है उसको हम आगे देखेंगे दूसरे पार्ट में। अभी देखते हैं कि एंथर में कैसे डिहेशन हो रहा है और क्या क्या हो रहा है। देखिए डिहेशन ऑफ एंथर, ये देखिए एंथर टूट गया है और यहाँ पर ये एक पोलन सैक हो गया है, ये दूसरा पोलन सैक हो गया है, ठीक है। इसी के बारे में मैंने पहले कहा था, जो डाइथेकस के बारे में मैंने बोला था। तो ये एक थेकस हो गया और ये एक थेकस हो गया, ठीक है। देखिए ये कैसे होता है। द माइक्रोस्पोर टेट्राड सेपरेट फ्रॉम वन अनदर। जो माइक्रोस्पोर टेट्राड होता है वो जो कुछ इस तरह का हमने देखा था, पहले तो पांच तरह का देखा था लेकिन मैं इसी को एग्जांपल में ले रहा हूँ। जो माइक्रोस्पोर टेट्राड हमने देखा था वो सेपरेट होगा, एक दूसरे से वो सेपरेट हो जाएंगे और जर्मिनेट व्हाइल एनक्लोज्ड विद इन द माइक्रोस्पोरेंजियम और पोलन सैक। इसी के अंदर ही ये लोग जर्मिनेट करेंगे। दे विल फॉर्म द कंपाउंड पोलन ग्रेन। ये लोग पोलन ग्रेन फॉर्मेशन करेंगे। ये एक पोलन ग्रेन होगा, ये एक पोलन ग्रेन होगा, ये एक पोलन ग्रेन होगा और इसके पीछे वाला सेल उसमें भी एक पोलन ग्रेन आएगा। तो ये पूरा का पूरा चार पोलन ग्रेन फॉर्मेशन कर, ठीक है। इन मैच्योर पोलन सैक्स द पोलन ग्रेन्स ड्राई अप एंड बिकम्स पाउडरी। इसके अंदर ही पोलन ग्रेन वो ड्राई हो जाएगा और पाउडर हो जाएगा। मतलब समझे कि ये एलर्जेंस भी होते हैं, कई कई ऑर्गेनिजम्स में ये एलर्जी भी फॉर्मेशन करते हैं। द टैपेटम ऑब्जर्व, जो टैपेटम लेयर होता है वो फुल्ली ऑब्जर्व हो जाता है इसके अंदर एंड एंथर ड्राइज अप। और जो एंथर होता है वो सूख जाता है, ये जो एंथर होता है ये बिल्कुल सूख जाता है, ठीक है। ये क्यों सूखेगा? उसके बाद ही ये फटेगा। द पोलन सैक्स ऑफ ईच एंथर लोब फ्यूज्ड ड्यूरिंग मैच्योरिटी फॉर्मिंग अ सिंगल चैम्बर। ये लोग फ्यूज हो जाएंगे, इसके अंदर जो लेयर था ये ब्रेक हो जाएगा और ये एक ही लेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। आज ड्राइंग प्रोसेस, ये जो ड्राइंग प्रोसेस करता है, द डेड सेल्स ऑफ एंडोथेसियम कंट्रैक्ट। ये जो एंडोथेसियम का डेड सेल होता है जिसके बारे में मैंने पहले भी जिक्र किया था, ये एंडोथेसियम कंट्रैक्ट हो जाता है आउटर थिन वॉल से, सो दैट इट रॉप्चर्स फ्रॉम द एंथर लोब, है ना। ये यहाँ पर रॉप्चर हो जाएगा, इस पोर्शन को हम स्टोमियम कहते हैं। एंड डिस्पर्सल ऑफ पोलन ग्रेन ऑकर, तो इसी से ही पोलन ग्रेन बाहर आ जाता है, ठीक है। और जो पोलन ग्रेन है इसका स्ट्रक्चर के बारे में हम दूसरे आने वाले वीडियो में देखेंगे। अभी के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। प्लीज़ हिट द लाइक बटन वन सेकेंड, शेयर द वीडियो, शेयर इट अमंग योर फ्रेंड्स एंड इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू पीपल, those who have not understood the microsporogenesis yet. Okay, thank you very much. We will see the male gametophyte formation in the next video.